नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं मनोज लांबा। चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर्स। आप जितने भी एजुकेशनल ग्रुप से जुड़े हैं उनमें इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को इसका लाभ मिल सके। इस वीडियो का पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला पॉइंट है कि देश की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ शुरू हुई। तो देश की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी स्टार्ट हुई है वडोदरा, गुजरात में। देश की जो अन्य पहली यूनिवर्सिटियां हैं उसमें पहली खेल यूनिवर्सिटी मणिपुर में बनाई जाएगी और मणिपुर में जो ये राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय बनेगा इसके लिए हम सहयोग लेंगे ऑस्ट्रेलिया से। होम्योपैथी की जो पहली यूनिवर्सिटी है वो जयपुर में और आयुष की जो पहली यूनिवर्सिटी है वो कुरुक्षेत्र में स्थापित की जाएगी। आगे बढ़ते हैं। द रूल ब्रेकर्स किसकी पुस्तक है। तो द रूल ब्रेकर्स पुस्तक है प्रीति शेनॉय की। प्रीति शेनॉय। नोमाडिक एलिफेंट 2018 भारत तथा किस अन्य देश का युद्ध अभ्यास है। तो नोमाडिक एलिफेंट 2018 भारत तथा किस अन्य देश का युद्ध अभ्यास है। तो ये है भारत और मंगोलिया का युद्ध अभ्यास। मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर और मुद्रा है तुगरिक और ये मंगोलिया में ही आयोजित किया जाएगा इस बार। नेपाल के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने। तो नेपाल के नए मुख्य न्यायाधीश बने ओम प्रकाश मिश्रा और उन्हें शपथ दिलाई नेपाल की राष्ट्रपति विद्यादेवी भंडारी ने। नेपाल के प्रधानमंत्री हैं केपी शर्मा ओली। नेपाल की राजधानी काठमांडू, सार्क का मुख्यालय भी है। काठमांडू में एक मंदिर है पशुपतिनाथ महादेव मंदिर। ध्यान रखें आप इन सभी बातों को। आगे बढ़ते हैं। इथेनॉल प्लांट की स्थापना हेतु हरियाणा ने किस कंपनी से समझौता किया। तो इथेनॉल प्लांट बनाया जाएगा हरियाणा के पानीपत में और इसके लिए हरियाणा सरकार ने एमओयू साइन किया है इंडियन ऑयल कंपनी के साथ। इंडियन ऑयल कंपनी भारत की सबसे प्रॉफिटेबल कंपनी है और ये इथेनॉल का प्लांट जो लगेगा पानीपत में बनाया जाएगा, इस पर 900 करोड़ की लागत आएगी। और इसकी सबसे मुख्य बात ये रहेगी कि यहाँ पर जो इथेनॉल बनाया जाएगा वो फसलों के अवशेष से बनाया जाएगा, फसलों के अवशेष से, जिससे किसानों को उन अवशेष को जलाना भी नहीं पड़ेगा और वायु प्रदूषण से भी निपटा जा सकेगा। आगे बढ़ते हैं। किस राज्य ने 17 डिजिटल डिस्पेंसरी शुरू की हैं। तो 17 डिजिटल डिस्पेंसरी उड़ीसा सरकार ने शुरू करी हैं और ये शुरू करी गई हैं दुर्गम जो क्षेत्र हैं उड़ीसा के उनके लिए। उड़ीसा के कुछ इलाके नक्सलवाद से भी प्रभावित हैं और उड़ीसा के बारे में मैं आपको बता दूं कि उड़ीसा देश का पहला राज्य बन गया है जनजातीय एटलस जारी करने वाला, ट्राइबल एटलस जारी करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। और अभी 2018 में ही वहाँ पर पुरुषों का हॉकी विश्व कप भी आयोजित किया जाएगा। पुरुषों का हॉकी विश्व कप भी आयोजित किया जाएगा ओडिशा में, 2018 में ही आयोजित किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। भारत में शुरू हुए बिम्स्टेक देशों के पहले युद्ध अभ्यास का नाम क्या है। तो बिम्स्टेक में 7 देश सदस्य हैं। नेपाल ने इस युद्ध अभ्यास में भाग लेने से मना कर दिया है क्योंकि उसकी दोस्ती आजकल चीन के साथ है। तो बिम्स्टेक देशों का जो पहला युद्ध अभ्यास जो पुणे में स्टार्ट हुआ है वो उसका नाम है मिलेक्स 2018 या मिलेक्स 18। आगे बढ़ते हैं। HIV तथा एड्स अधिनियम 2017 कब लागू हुआ। तो HIV तथा एड्स अधिनियम 2017 अभी लागू हुआ है 10 सितंबर 2018 को। 10 सितंबर 2018 को लागू हुआ है और इसमें अगर कोई व्यक्ति HIV पीड़ित व्यक्ति के साथ भेदभाव करता है तो उसको 2 साल तक की कैद और 1 लाख रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है इस कानून के तहत। तो ये HIV पीड़ित लोगों को समाज में सम्मानजनक स्थान दिलाने के लिए कानून लागू किया गया है। एड्स दिवस होता है 1 दिसंबर को, 1 दिसंबर एड्स दिवस याद रखें आप। और एड्स की बीमारी में व्यक्ति की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, इम्यूनिटी होती है, वो कम हो जाती है। आगे बढ़ते हैं। भारत तथा किस अन्य देश ने 3 संयुक्त परियोजनाएं शुरू की हैं। तो ये शुरू करी हैं भारत और बांग्लादेश ने
और इनका शुभारंभ जो है बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए किया। और भारत का कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ रेल से कनेक्ट किया जाएगा, तो वो किया जाएगा त्रिपुरा की राजधानी अगरतला को। भारत और बांग्लादेश के बीच 2 ट्रेन अभी चलती हैं, जिसमें एक है बंधन एक्सप्रेस जो अभी स्टार्ट की गई थी रिसेंट में, और एक है मैत्री एक्सप्रेस जो पहले से चल रही है। और पाकिस्तान के साथ भी हमारी 2 ट्रेन चलती हैं, एक है थार एक्सप्रेस और एक है समझौता एक्सप्रेस, याद रखें आप। इसके बाद है कि फ्लोरेंस नामक तूफ़ान ने कहाँ तबाही मचाई है, तो इस तूफ़ान ने तबाही मचाई है अमेरिका में। अमेरिका के अंदर इस तूफ़ान ने तबाही मचाई है। और आपने भूलना नहीं है कि जापान में जो जेबी तूफ़ान आया वो पिछले 25 वर्ष का सबसे शक्तिशाली तूफ़ान था, जिसने काफ़ी नुकसान किया है। अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। आगे बढ़ते हैं। ये हैं नवीन पटनायक, उड़ीसा के मुख्यमंत्री। देखिए किस मंदिर पर पोस्टल स्टैंप जारी किया गया, तो पोस्टल स्टैंप अभी जारी किया गया है सिद्धि विनायक मंदिर पर। सिद्धि विनायक मंदिर जो है मुंबई में है, गणेश जी का मंदिर है सिद्धि विनायक मंदिर। इसके बाद है विश्व का सबसे बड़ा मोबाइल एक्सपीरियंस सेंटर कहाँ खुला, तो सबसे बड़ा मोबाइल एक्सपीरियंस सेंटर सैमसंग ने खोला है बेंगलुरु में। और सैमसंग ने विश्व का सबसे बड़ा मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्थापित किया नोएडा, जिसके उद्घाटन के लिए दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जे इन खुद आए थे। और सैमसंग जो है वो दक्षिण कोरिया की कंपनी है। सुशासन पर क्षेत्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ, तो गुड गवर्नेंस पर क्षेत्रीय सम्मेलन जो आयोजित हुआ वो भोपाल में आयोजित हुआ, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। और इसमें मुख्य रूप से जो 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो नीति आयोग ने चुने हैं, 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो विकास में थोड़े पिछड़े हैं और उन पर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है, तो नीति आयोग ने 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो सेलेक्ट किए हैं। देश में लगभग 700 ज़िले हैं इस समय पर, तो उनमें से 115 ज़िलों को चुना गया था एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के लिए। तो उनका ये सम्मेलन हुआ है भोपाल में, याद रखें आप इसको। और जो राष्ट्रीय सुशासन दिवस होता है वो 25 दिसंबर को होता है, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पर होता है। आगे बढ़ते हैं। नेपाल तथा चीन कौन सा युद्ध अभ्यास करेंगे, तो ये करेंगे सागरमाथा फ्रेंडशिप 2। देखिए सागरमाथा क्या है, ये माउंट एवरेस्ट का नेपाल में नाम है, नेपाली भाषा में नाम है सागरमाथा। माउंट एवरेस्ट का दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत शिखर 8,848 मीटर है। कई बुक्स में 8,850 मीटर दिया गया, जो कि सही नहीं है। 8,848 मीटर है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई। और माउंट एवरेस्ट की सफाई के लिए नेपाल ने क्लीन अप अभियान चलाया था, क्लीन अप अभियान, याद रखें आप। और आगे बढ़ते हैं। किस देश ने 9 सितंबर 2018 को अपना 70वां स्थापना दिवस मनाया, तो ये मनाया उत्तर कोरिया ने। उत्तर कोरिया के जो शासक हैं उनका नाम है किम जोंग उन। और आप जिम योंग किम से कंफ्यूज ना हो, जिम योंग किम हैं वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष और किम जोंग उन जो हैं वो हैं उत्तर कोरिया के शासक। उत्तर कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग और करेंसी है वॉन, याद रखें आप। तो ये था आपका आज का करंट अफेयर्स। और ये वो फ़ोटो जो डाक टिकट जारी करते वक्त की सिद्धि विनायक मंदिर के, ये हैं मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और ये हैं उद्धव ठाकरे, शिवसेना के कार्यकारी अध्यक्ष। शिवसेना मुख्य रूप से जो सक्रिय पार्टी है, महाराष्ट्र में सक्रिय पार्टी है शिवसेना। तो मैंने कल आपसे सवाल पूछा था कि भारत में पहली कार्गो फ्लाइट किसने परिचालन करने की घोषणा की है, तो स्पाइस जेट। आप सभी ने लगभग सही जवाब दिया, बिल्कुल सही जवाब दिया, तो बहुत बहुत बधाई आप सभी को। और आपका जो आज का क्वेश्चन है, आज का जो सवाल है वो है कि भारत तथा किस अन्य देश ने संयुक्त रूप से 3 परियोजनाओं को शुरू किया है, तो इसका जवाब आप कमेंट्स में लिखकर ज़रूर दें।
आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको जितनी भी वीडियोस डाली जाती हैं उनका नोटिफिकेशन समय पर मिल जाए। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।